This is Hamza Anwar, live from Karachi local beach. अभी एक मार्का और सर करना है। ये तो अभी हम साहिल समंदर पे थे, खाली कह सकते हैं साहिल समंदर। अभी इम्तिहान और भी हैं, जल्दी उस इम्तिहान के साथ आपसे मिलते हैं। फॉर नाउ टेक केयर। अच्छा जी, दिस इज़ मी एट नीपा। आप उम्मीद है ऊपर देख सकते होंगे बादल बहुत ज़्यादा हैं, काफ़ी अच्छे खासे बादल हैं। और मैं आपको दिखाता चलूँ कि ये हाल है सड़कों का। आधी सड़कें बैठी हुई हैं। यहाँ से देखिए, ओह, इसलिए आई वाज सेइंग ब्रिज, सॉरी, इसलिए आई वाज सेइंग लोकल सी। लोग पूरे धंस रहे हैं पानी में, बट बहुत, ये पुल के ऊपर भी पानी है। ये देखिए पूरा का पूरा पानी। आई हैव टू गो देयर, जहाँ बस है मुझे वहाँ से बस लेनी है। बट फ़िलहाल ये मार्का सर करना है, और ये मार्का ऐसे सर हो रहा है। ओहो, ठंडा पानी है यार ये तो। बाकी पानी गर्म था, अभी मैं वहाँ से आ रहा हूँ तो पानी गर्म था। बट सही धंसे हैं चीज़ें, सही धंसी हैं पुलिस की गाड़ियाँ। I got this LED from that mini beach. साथ सुपरवाइज़र थे, ही सेड सही है, अंदर सारे कंपोनेंट्स लगे हैं, घर जाके ट्राई करके चला लेना। ओके फाइन, बिल्कुल, क्यों नहीं, कर लेते हैं। चलो फिर मिलते हैं।